खर्राटे यानी स्नोरिंग। क्या आप भी खर्राटे लेते हो? आप सोचोगे ये कैसा सवाल है, लेकिन आज मैं आपको बताऊंगा खर्राटे से हार्ट अटैक का खतरा हो सकता है। तो आइए देखते हैं इस वीडियो में। दोस्तों वैसे खर्राटे लेना हमेशा से ही बुरी आदत मानी गई है, लेकिन अब ये बुरी आदत हार्ट अटैक और फिर मौत का कारण भी बन सकती है। दोस्तों कैलिफोर्निया की स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में की गई स्टडी के मुताबिक पता चला है कि 20 वर्ष की उम्र में खर्राटे लेना हार्ट अटैक का कारण बन सकता है। और अगर आप 20 साल की उम्र में खर्राटे लेते हो तो आपका हार्ट अटैक आने के चांसेस 60% तक बढ़ जाते हैं। और साथ ही साथ दिल से संबंधित बीमारियों का खतरा भी 5 गुना तक बढ़ जाता है। एक रिसर्च के मुताबिक पता चला है कि 7 लाख लोगों में से 7,500 लोगों को खर्राटे लेने से हार्ट अटैक और हार्ट से संबंधित बीमारियां हुई हैं।